हेलो। हाँ हाँ मम्मी, बोल तो रही हूँ। मेरा ना बहुत दिमाग खराब है। क्यों है दिमाग खराब, बता तो। बस है ही। तेरा दिमाग खराब है, कुछ गलत मत करिए। अब मैं ड्रिंक करूंगा। ड्रिंक क्या होवे है? हो वह पढ़ाई होवे है? मैं करूंगा तो करेगा तो कर ले। आज से ही। कितना खर्चा आएगा? वो तो अपने ऊपर बात है, कितने ही खर्चा कर लो। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। हम तो चाह नहीं है तो तरक्की करे, कर ले। तरक्की। सुन तो, हाँ, ड्रिंक करने के बाद पैसे कितने मिलेंगे?